आज की अपडेट, ये मूछें देखो ज्यादा नहीं बड़ी हो गई। चलो इनको ठिकाने लगाता हूँ। आज अभी मैं ढुडियाल जा रहा हूँ और लो मैं पहुंच चुका हूँ सैलून वाले के पास। बताओ फिर कैसी बनी ट्रांजिशन? अब ठीक है, काफी हल्का फील हो रहा है। हेलो जी, रात के बज रहे हैं 11:30। आधा घंटा रहता है डे 27 को फिनिश होने में। तो आज पूरा दिन कोई ऑर्डर नहीं आया। नो चिकन टिक्का रोल पराठा, कुछ भी सेल नहीं हुआ। लेकिन अभी हमें खुद क्रेविंग हो रही है पराठा रोल खाने की, तो और मिल के बनाते हैं ज़रा इंशाल्लाह। مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا